दोस्तों ये बंदा बड़े ही आराम से सुबह सुबह उठता है और घर से बाहर निकलता है। जैसे ही बंदा ब्रश करने जाता है तो उसका ब्रश टूट जाता है। उसे बहुत गुस्सा आता है। इस बंदे के पास पैसे नहीं होने की वजह से घर पर ही ब्रश बनाने के बारे में सोचता है और कुरफाती दिमाग लगाता है। एक बांस लेता है और उस पर तुरंत आरी चलाता है। मेरे यार ऐसा कलाकारी कहीं नहीं देखे होंगे। यकीन नहीं होता देखते रहिए मेरे यार। और यहाँ पर ब्रश के गद्दे को लगाई जा रही है जो बेहद ही शानदार दिख रहा है। क्या इसे ब्रश कर पाएगा? मुझे तो नहीं लगता, क्योंकि मुंह के अंदर ब्रश बाउंडर ला देगा। आपको क्या लगता है लकड़ी की मदद से ब्रश बनाकर ब्रश कर पाएगा? इससे पहले कि आपके प्यारे मोबाइल कसम वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वरना आपका फोन टूट सकता है, चोरी हो सकता है। तो रिस्क ना ले, फटाफट कर दें। मेरे यार मेरे दोस्त ये सच में ब्रश बनाकर ब्रश करने लगा।